125 ओल्ड मॉडल बाइक की टैपर्स की आवाज़ ख़त्म करना ना सिर्फ मैकेनिक के लिए चैलेंज होता है बल्कि कस्टमर के लिए भी सर का दर्द बन जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पुरानी बाइक के टैपर्स की आवाज़ आप किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं, कौन से नंबर की फिलर गेज आप यूज़ करेंगे तो टैपर्स की आवाज़ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो सारी की सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। टैपर्स एडजस्ट करने के लिए सबसे पहले आपने टैपर्ड कवर के तीनों बोल्ट्स को खोल लेना है। उसके बाद टैपर्ड कवर को आपने बाहर निकाल लेना है। उसके लिए मैग्नेट को आपने टॉप पोजीशन पे लेके आना है। मैग्नेट के ऊपर जो टी का मार्क है वो इंजन केस के ऊपर भी जो मार्क है उसके बराबर होना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं मैग्नेट तो टॉप पोजीशन पे बट रॉकर अभी भी डांसिंग पोजीशन पे। उसके लिए मैग्नेट को आपने एक और राउंड लगाकर दोबारा से टॉप पोजीशन पे लेके आना है। जब मैग्नेट दोबारा टॉप पोजीशन पे आ जाएगा तो तब आप जाके टैपर्स कर सकते हैं। टैपर्स एडजस्ट करने के लिए आपके पास फिलर गेज होना जरूरी है। अभी हम सबसे पहले वॉल्स की क्लियरनेस पहले वाली चेक कर रहे हैं कि पहले किस नंबर की फिलर गेज से टैपर्स को एडजस्ट किया गया है। तो आप देख सकते हैं 0.08 mm की फिलर गेज के हिसाब से टैपर्स को एडजस्ट किया गया है। वहां पर टैपर्स आवाज कर रहे हैं। तो इस सूरत में हमने करना यह है कि टैपर्स को 0.05 mm की फिलर गेज के हिसाब से अगर हम कर देंगे तो आवाज़ कम हो जाएगी या आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर आपकी बाइक का इंजन पुराना है तो आपने 20-50 इंजन ऑयल यूज़ करना है। तो सबसे पहले हमने टैपर्स को टाइट करना है थोड़ा थोड़ा। उसके लिए 10 नंबर की चाबी और टैपर्ड गोटी की ज़रूरत है। टैपर्ड स्क्रू आप देख सकते हैं इसका जाम है। अगर टैपर्ड स्क्रू जाम हो तो टैपर्ड प्रॉपर एडजस्ट नहीं होंगे। तो उसके लिए हम क्रॉनली फान का टैपर्ड स्क्रू यूज़ कर रहे हैं जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसकी पैकिंग में 10 पीस होते हैं लेकिन हमें एक ही चाहिए। न्यू मॉडल बाइक के लिए आपने फिलर गेज जो यूज़ करनी है टैपर्स एडजस्टमेंट के लिए वो 0.08 mm की यूज़ करनी है। अगर आपकी बाइक यूरो मॉडल है, यूरो 2 मॉडल है तो उसके लिए कंपनी रिकमेंडेड जो फिलर गेज है 0.08 mm है। अगर टैपर्स आवाज़ कर रहे हो तो हम 5 mm की फिलर गेज के साथ भी टैपर्स कर सकते हैं। या अगर आपकी बाइक यूरो मॉडल नहीं है, उससे पुराना मॉडल है यानी कि 12, 11, 10, 9, 8 इन मॉडल्स की जो फिलर गेज है 0.05 mm कंपनी रिक्वायरमेंट है या फिर आप बाइक की कंडीशन के हिसाब से आपने टैपर्स की एडजस्टमेंट करनी है। अगर आप कंपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक करेंगे पुराने मॉडल की बाइक के टैपर्स तो आवाज़ पैदा होगी, बहुत ज़्यादा आवाज़ करेंगे। आपने बाइक की कंडीशन के हिसाब से टैपर्स की एडजस्टमेंट करनी है। इंशाल्लाह आपकी बाइक के टैपर्स कभी भी आवाज़ नहीं करेंगे। टैपर्स अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुके हैं। अभी आपको इसका साउंड टेस्ट करवा देते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।